दोस्तों खर्राटे के कई रीजन होते हैं। खर्राटे क्या होते हैं दोस्तों? खर्राटे से खुद तो परेशान होता नहीं, लेकिन जो उसके साथ में रहता है वो बड़ा परेशान होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, खर्राटों के आने के क्या रीजन होते हैं? जो हमारी सांस की जो नली होती है ना, उसमें सिकुड़ जाती है वो। तो सिकुड़ने के कारण जो हमारा ऑक्सीजन लेवल होता है, वो ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है बॉडी में। तो बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण ये खर्राटे ज्यादा आते हैं। दूसरा दोस्तों, एक इसका मोटापा भी बड़ा कारण होता है। जब हमारा शरीर बहुत ज्यादा हेल्दी हो जाता है, तो उसको गले में जो उभार होता है, तो गले के उभार के कारण भी उसकी जो नर्व होती है वो प्रेस हो जाती है। तो वो नर्व प्रेस होने के कारण उसको सांस लेने में दिक्कत होती है रात को, तो उसमें फिर आवाजें आनी स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों इसका आज मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ अपना न्यूरोथेरेपी का। तो आओ जानते हैं उसको कैसे करेंगे। सबसे पहले पेशेंट को ऐसे लिटाएंगे सीधा, उसके दोनों हाथ पीछे करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हमारा जहां थाइमस होता है, जो दोनों निपल के बीच का जो एरिया जो होता है, यहाँ हमारी थाइमस ग्लैंड होती है। तो थाइमस ग्लैंड को हम 12 बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, उसके बाद हमारा लंग्स का पॉइंट होता है दोस्तों, ये 12 बार इसको करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। उसके बाद दोस्तों जो हमारी आर्म पिट होती है उसको एक्टिवेट करेंगे 8 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8। उसके बाद फिर करेंगे राइट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। फिर चेस्ट ओनली 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। उसके बाद फिर आर्म पिट 1 2 3 4 5 6 7 8। फिर उसके बाद दोबारा से साथ की साथ राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। फिर आर्म पिट 1 2 3 4 5 6 7 8। फिर राइट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8। दोस्तों ये आपको दिन में 3 बार करना है। 3 बार करने से आपकी ये प्रॉब्लम जड़ से खत्म हो जाएगी। और अगर इसके बाद भी किसी मेरे भाई को कोई प्रॉब्लम रहती है, तो आप एक बार हमारे से आकर मिल सकते हो। धन्यवाद। जय हिंद।